Welcome once again in online class. I hope all of you are well and good at your home. In previous class, we discussed anomalous behavior of nitrogen. And now, we are going to discuss dinitrogen, occurrence of dinitrogen, methods of preparation of dinitrogen, properties of dinitrogen, as well as uses of dinitrogen. Okay, so first of all, occurrence of dinitrogen. Dinitrogen or molecular nitrogen comprises 78% by volume of the atmosphere. In earth crust, it occurs as sodium nitrate and potassium nitrate. Sodium nitrate, also known as Chile saltpeter, and potassium nitrate, also known as Indian saltpeter. It is also found in the form of proteins in plants and animals. ओके, सो अकरेंस की अगर हम बात करें तो डाइनाइट्रोजन कंप्राइज करता है 78% बाय वॉल्यूम ऑफ द एटमॉस्फेयर. इन द अर्थ क्रस्ट इट अकर्स एज सोडियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट नोन एज चिले साल्टपीटर और इंडियन साल्टपीटर रिस्पेक्टिवली एंड इट इज ऑल्सो फाउंड इन द फॉर्म ऑफ प्रोटीन्स इन प्लांट एंड एनिमल्स. दिस इज ऑल अबाउट अकरेंस ऑफ डाइनाइट्रोजन. Moving to the methods of preparation of dinitrogen. Okay, so अगर बात करें methods of preparation की, then in laboratory, dinitrogen can be prepared by treating aqueous solution of ammonium chloride NH4Cl with sodium nitrate NaNO2. It gives N2+ two molecules of H2O plus NaCl. Okay, so this is the first one method for preparing dinitrogen when aqueous solution of ammonium chloride is treated with sodium nitrate. It gives dinitrogen. Okay, also it can be prepared by the thermal decomposition of ammonium dichromate. Okay, the second one method of preparation is thermal decomposition of ammonium dichromate NH4 whole twice Cr2O3. Okay, so NH4 whole twice Cr2O3, it decomposes into N2 plus H2O plus Cr2O3 chromium oxide. Okay, so by the thermal decomposition of ammonium dichromate and also the pure dinitrogen can be formed by the thermal decomposition of sodium or barium azide. Okay, so by the thermal decomposition of sodium or barium azide, barium N3 whole twice, dinitrogen is फॉर्म इन द प्योर फॉर्म. तो प्योर फॉर्म में जो नाइट्रोजन है वो प्रिपेयर की जाती है बाय द थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ सोडियम और बेरियम एजाइड. ओके, सो दीज आर द मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ डाइनाइट्रोजन. एज वेल एज डाइनाइट्रोजन कैन ऑल्सो बी प्रिपेयर्ड फ्रॉम कंपाउंड्स ऑफ नाइट्रोजन. इट कैन ऑल्सो बी प्रिपेयर्ड फ्रॉम कंपाउंड्स ऑफ नाइट्रोजन सच एज अमोनिया. ओके, सो अमोनिया से भी इसकी प्रिपरेशन की जाती है. हाउ? व्हेन एक्सेस अमाउंट ऑफ अमोनिया 8NH3 इज ट्रीटेड विद क्लोरीन गैस. जब क्लोरीन गैस से ट्रीट की जाती है अमोनिया, देन इट गिव्स नाइट्रोजन एज वेल एज अमोनियम क्लोराइड. ओके, सो अमोनिया के सॉल्ट्स की भी फॉर्मेशन होती है इससे और साथ ही डाइनाइट्रोजन की फॉर्मेशन होगी. नाउ अगर बात करें लिक्विड अमोनिया की, देन कॉन्सेंट्रेटेड अमोनिया एट विथ रिएक्ट विथ कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड CaOCl2 एट, अगर बात करें इसकी जो हीटेड किया जाता है, अगर इसे हीटेड अप किया जाता है, देन इट कन्वर्ट्स इनटू N2 एज वेल एज CaCl2 एंड 3H2O. ओके, सो dinitrogen can also be prepared from compounds of nitrogen such as ammonia. Even excess amount of ammonia is treated with chlorine gas, it gives dinitrogen. As well as when liquid ammonia is
heated up with calcium oxychloride, it also form dinitrogen. Okay, so these are the methods of preparation of dinitrogen. Now moving to the properties of dinitrogen. अब बात करें अगर properties की, then firstly बात करें physical properties की, physical properties of dinitrogen. The first one is dinitrogen is colorless, odorless, tasteless and a non-toxic gas. जो nitrogen है वो colorless, odorless, that means smell, कोई भी smell नहीं होगी, and tasteless, कोई भी taste नहीं होगा, and non-toxic gas, और ना ही ये non-toxic है. Okay, so dinitrogen is colorless, odorless, tasteless and a non-toxic gas. Moving to the second one, physical property, it has two stable isotopes, two stable isotopes, 14N and 15N, और इसके two stable isotope है 14N और 15N. Moving to the next one, it is very light, बहुत हल्की ये गैस है, it is very light and it has very low solubility in water, और ये water में बहुत कम soluble है, low solubility in water. Now moving to the next one, at low temperature and high pressure, अगर बात करें low temperature और high pressure की, then dinitrogen converts into liquid dinitrogen. Okay, so at low temperature और high pressure पे dinitrogen liquid dinitrogen में convert हो जाती है, जिसे as a refrigerant use किया जाता है. Okay, so these are the physical properties of dinitrogen, as well as अगर बात करें dinitrogen की रिएक्टिविटी की टुवर्ड्स ऑक्सीजन, तो ये जो कि डाइनाइट्रोजन नॉन टॉक्सिक गैस है, इसके बावजूद इट इज नॉट हेल्पफुल इन ब्रीदिंग प्रोसेस. आइदर इट इज नॉन टॉक्सिक बट इट इज नॉट हेल्पफुल इन ब्रीदिंग प्रोसेस, बट इट कैन डिक्रीज द रिएक्टिविटी ऑफ ऑक्सीजन, बट ये ऑक्सीजन की रिएक्टिविटी को कम कर देता है. बट है तो नॉन टॉक्सिक, लेकिन ऑक्सीजन की रिएक्टिविटी को कम कर देता है, बिकॉज हम केमिकल प्रॉपर्टीज में देखेंगे ये कैसे रिएक्ट करता है ऑक्सीजन से. ओके, देन मूविंग टू द केमिकल प्रॉपर्टीज, अगर बात करें फर्स्टली नाइट्रोजन की रिएक्टिविटी की विद ऑक्सीजन, सो ऑक्सीजन से ये रिएक्ट करता है, उस नॉर्मल टेम्परेचर पे अगर हम बात करें जनरली, तो ये रिएक्टिविटी को कम कर देता है, और जब इलेक्ट्रिक स्पार्क अगर इससे इंट्रोड्यूस किया जाता है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से, तो नाइट्रोजन रिएक्ट विद ऑक्सीजन एंड इट फॉर्म नाइट्रिक ऑक्साइड. तो ये नाइट्रिक ऑक्साइड्स की फॉर्मेशन करता है, जब इसे इलेक्ट्रिक, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के रिएक्शन में जब इलेक्ट्रिक स्पार्क को इंट्रोड्यूस किया जाता है. ओके, सो दीज आर, दिस इज द फर्स्ट वन केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ डाइनाइट्रोजन. देन मूविंग टू द नेक्स्ट वन, इट इज न्यूट्रल टुवर्ड्स लिटमस. ओके, सो डाइनाइट्रोजन ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है, सो इट इज न्यूट्रल टुवर्ड्स लिटमस. तो ये न्यूट्रल है टुवर्ड्स लिटमस, लिटमस पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, बिकॉज इट इज नॉट एसिडिक और नॉट बेसिक, ना ही एसिडिक है और ना ही ये बेसिक है. देन मूविंग टू द रिएक्टिविटी ऑफ डाइनाइट्रोजन विथ मेटल्स, अगर बात करें मेटल्स की, जो डाइनाइट्रोजन है वो केवल हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल से रिएक्ट करता है, सच एज लिथियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम और एल्यूमिनियम. तो ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल से रिएक्ट करता है. विथ मेटल्स अगर बात करें सच एज कैल्शियम और एल्यूमिनियम की, देन मेटल और इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल्स से रिएक्ट करके नाइट्राइड की फॉर्मेशन करता है. देन N2 रिएक्ट्स विद CaCa3N2 कैल्शियम नाइट्राइड एंड विद एल्यूमिनियम 2Al इट फॉर्म एल्यूमिनियम
नाइट्राइड। तो ये हाईली जो इलेक्ट्रो पॉजिटिव मेटल्स हैं सच एज कैल्शियम, एल्यूमिनियम, लिथियम, मैग्नीशियम, ऐसे एलिमेंट मेटल से रिएक्ट करके ये नाइट्राइड की फॉर्मेशन करता है। ओके, नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट वन केमिकल प्रॉपर्टीज विथ हाइड्रोजन। वेरी इंपॉर्टेंट विथ हाइड्रोजन, अगर बात करें हाइड्रोजन से रिएक्टिविटी की, देन नाइट्रोजन reacts with hydrogen at about 500 degree Celsius temperature and a 200 atmospheric pressure in the presence of catalysts such as ferrous and molybdenum and gives ammonia. Okay, so this is very important as dinitrogen is used in the manufacturing of ammonia. So ammonia ki manufacturing mein dinitrogen ka use kiya jata hai at temperature about 500 degree Celsius and at very high atmospheric pressure, 200 atmospheric pressure in the presence of catalysts such as ferrous with molybdenum. Okay, so this is very important as dinitrogen is used for in the manufacturing of ammonia. ओके, सो दीज आर दी केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ डायनाइट्रोजन, जिसमें डायनाइट्रोजन जो हाईली इलेक्ट्रो पॉजिटिव मेटल्स हैं उनसे रिएक्ट करता है। अगर बात करें डायनाइट्रोजन की रिएक्टिविटी टुवर्ड्स नॉन मेटल की, देन ऑक्सीजन से रिएक्ट करके ये नाइट्रिक ऑक्साइड की फॉर्मेशन करता है और हाइड्रोजन से रिएक्ट करते ये अमोनिया की मैन्युफैक्चरिंग में हेल्पफुल होता है। ओके, नाउ मूविंग टू द यूजेस ऑफ डायनाइट्रोजन, अगर आप बात करें यूजेस की, then it is very important in the manufacturing of ammonia. As I told you before that it is used in the manufacturing of ammonia, N2+3H2 2NH3 at 500 degree Celsius temperature, 200 atmospheric pressure in the presence of catalyst ferrous and molybdenum. Okay, so this is very important in the manufacturing of ammonia as well as some industrial chemicals, or industrial chemicals such as जो nitric acids है, nitrides है, उनकी formation में भी ये use होता है। Then अगर बात करें secondly, अगर हम nitrogen, dinitrogen के use की, this is the first one, then अगर बात करें secondly, then dinitrogen is used in filling bulbs, electric bulbs. ओके, सो इलेक्ट्रिक बल्ब में भी ये नाइट्रोजन का यूज किया जाता है उसमें फिल करने के लिए। एंड डायनाइट्रोजन इज यूज्ड फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ मेनी फर्टिलाइजर्स, तो फर्टिलाइजर्स हैं बहुत सारे, उनके प्रिपरेशन में भी डायनाइट्रोजन का यूज किया जाता है। और लिक्विड डायनाइट्रोजन, वेरी इंपॉर्टेंट, लिक्विड डायनाइट्रोजन इज यूज्ड एज रेफ्रिजरेंट ऑफ मेनी बायोलॉजिकल मटेरियल्स एंड फूड आइटम्स, तो एज अ रेफ्रिजरेंट इसका यूज किया जाता है फॉर मैनी बायोलॉजिकल मटीरियल्स और फूड आइटम्स। एंड ऑल्सो इट इज यूज इन क्रायो सर्जरी, और इसका एक इम्पॉर्टेंट यूज है इन क्रायो सर्जरी, तो क्रायो सर्जरी में भी इसका एक इम्पॉर्टेंट रोल है। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट डायनाइट्रोजन अकरेंस, इट्स अ मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज ऑफ डायनाइट्रोजन एज वेल एज यूजेस ऑफ डायनाइट्रोजन। ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, आई विल मीट यू इन माय नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू।